जो पानी बहुत साफ होता है उसमें मछलियां नहीं रहती, लेकिन जो पानी गंदा होता है उसमें आपको ढेर सारी मछलियां मिल जाएगी। बिल्कुल यही हाल आजकल हमारे रिश्तों का है। जो इंसान जितना ज्यादा सच्चा और साफ दिल का होता है वो उतना ही ज्यादा अकेला रहता है, और जो इंसान जितना ज्यादा झूठा और धोखेबाज होता है वो उतना ही सबका प्यारा बन जाता है। झूठी और फरेबी बातें सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन सच्चाई से खोखले रिश्ते टूट जाते हैं। इसीलिए सच्चा और साफ कहने वाला आदमी हमेशा अकेला रहता है।